हेलो फ्रेंड्स, सलाबुल फैमिली में आपका स्वागत है। और आज अब रेजिडेंशियल फ्लोर का काम शुरू हो गया है। 2 लेंटर पड़ चुके हैं और ये तीसरा जो फ्लोर बनेगा, अब ये रेजिडेंशियल फ्लोर है। तो इसके लिए सबसे पहले तैयारी हो रही है हमारे पिलर्स की। और पिलर्स में कभी कभी प्रॉब्लम ये आ जाती है कि इनके भरने में दिक्कत होती है, या आपने अगर गुनिया में नहीं लिया है तो इसको गुनिया में लेने के लिए आपको पिलर सेट करना पड़ता है। तो यही यहाँ हुआ है। पिलर को भरते भरते ये अपनी अपनी जगह से सरक गए हैं। हैवी पिलर हैं, 9 बाय 14, 9 बाय 12, 9 बाय 18, तो अपनी जगह से सरक गए हैं और कुछ गुनिया में लेने में गड़बड़ हो गई है। तो इस प्रकार से अब इन पिलर्स को गुनिया में लेने के लिए पहले इनमें डाई लगाई जा रही है। तो डाई लगाने का कारण हम एक बार फिर समझ लेते हैं कि जब पिलर आपका अपनी जगह से सरक गया है, तब सूत लगा करके पिलर को सीध में किया जाता है और तब उसको स्टार्टर लगा के भरा जाता है। अगर हम ऐसा नहीं करते, पिलर को सीध में नहीं लेते, तो फिर हमारा कमरा टेढ़ा दिखाई देता है। तो चलिए शुरू करते हैं पिलर में गुनिया का काम, पिलर में डाई लगाने का काम। इसे हम एक बार पेपर पर और समझ लेते हैं। ये देखिए, ये प्लॉट है मान लीजिए, और ये इसकी लंबाई है और इसकी मान लीजिए ये भुजा 92 है और ये भुजा 93 है। तो प्लॉट इस शेप में है। तो गुनिया निकालने का मतलब ये है कि हमको शुरुआत में एक पिलर यहाँ लगाना है और मिडल में पिलर है, एक यहाँ लगाना है और दूसरा इसकी सीध में पिलर यहाँ लगाना है। तो इस प्रकार से हमको गुनिया में प्लॉट को रखना होता है और हमारे कॉलम इस प्रकार से खड़े करने होते हैं। और यदि हमसे मिस्टेक हो गई है, हमने एक पिलर यहाँ, ये डिस्टेंस मैंने ज़्यादा दिखा दिया, कम है, मान लीजिए 1 फुट का ही है, दूसरा पिलर यहाँ यूँ लगा लिया, तो हॉल में तो परेशानी नहीं होती, लेकिन जब हम छत पर बिजली का काम करते हैं तब बिजली की लाइट्स भी टेढ़ी दिखती हैं और चौकोर नहीं दिखता। तो कमरे में प्रॉब्लम आती है, कमरा आपको टेढ़ा दिखाई देगा। तो यही हमारे प्लॉट में हुआ। हमारा प्लॉट कुछ इस तरह से है भुजा। तो ये पिलर यहाँ होगा और ये जो जिसको देसी भाषा में रैच कहते हैं, इस रैच को हम अलमारी में ले सकते हैं। और अब ये कॉलम को इस प्रकार से हमको सीधा करना है। तो ये जो कॉलम है थोड़े थोड़े आउट हो गए हैं, एक सीध नहीं है। इस प्रकार से जैसे ये है, ये थोड़ा सा पीछे जा रहा है, ये थोड़ा सा आगे जा रहा है। तो हम अब इसमें डाई लगा करके इसको सीधा कर रहे हैं, इनको एक सीधे में ले रहे हैं ताकि कमरे सीधे दिखाई दें। और ये जो रैच है, जिसको रैच कहते हैं, इस रैच को इस अलमारी में निकाल दिया है। मीन्स मकान बनाने से पहले हमें अपने घर को गुनिया में लेना चाहिए ताकि आपके कमरे चौकोर दिखाई दें। और लाइट फिटिंग की जब बात आती है तब भी वो कमरों में दिक्कत आती है और लाइट फिटिंग भी गुनिया में नहीं दिखाई देती। तो यही काम अब डाई लगा कर किया जा रहा है। जो पिलर आउट हो गए हैं, कहीं 4 इंच का फ़र्क है, कहीं 2 इंच का फ़र्क है, तो उसको डाई लगा करके देखिए सीधा किया जा रहा है।
अभी देखिए, ये यहाँ पिलर की स्टार्टिंग है और यहाँ से सूत लगा दिया गया है और ये सूत बीच के पिलर से होता हुआ ये तीसरे पिलर तक बांध दिया गया है और इस सूत से निशान लगा दिया है कि पिलर्स कितने आउट जा रहे हैं। तो किसी किसी पिलर में 3 इंच का फ़र्क है और कहीं 2 इंच का। तो देखिए, इस पिलर से ये निशान यहाँ लगा दिया गया है और अब इन पिलर्स की सरिया को, बार्स को डाई लगाकर इस निशान तक लाया जाएगा। तो पहले इसके लिए सराउंडिंग को साफ़ कर लिया गया है। एक्स्ट्रा ईंट जो पानी को रोकने के लिए, तराई के लिए लगाई गई थी, उसको हटा दिया गया है और निशान को सेव कर लिया गया है। और अब देखिए किस प्रकार से डाई लगाई जा रही है, पूरी तरह से सूत के साथ निशान लगाने के बाद। और नीचे से ये पिलर 9 बाय 12 के चले थे दीवारों पर, लेकिन अब हम यहाँ इसे 9 बाय 9 के कर रहे हैं। तो उसी प्रकार से इन सरियाओं को 9 बाय 9 के डिस्टेंस में समेटा जा रहा है और इनके आपस में 3-3 इंच का अंतर रखा गया है। सरिया की मोटाई वही रहेगी और 16 mm की सरिया है इसमें, साइड से 4 सरिया और 4 सरिया हैं 12 mm की। इस प्रकार से एक पिलर में 8 सरिया हैं और इनको 9 बाय 9 के पिलर के अकॉर्डिंग अब डाई लगा करके देखिए इस प्रकार बेंड किया जा रहा है और इसमें लगेगी 7 इंच की रिंग। तो इसको डाई लगाने के बाद रिंग से चेक किया जाएगा कि रिंग उसमें अच्छे से आ जाएगी। और अब शॉर्ट में देख लेते हैं डाई लगाने का प्रोसेस, किस तरह से डाई लगा दी गई और ये पिलर को 9 बाय 12 से 9 बाय 9 में कन्वर्ट कर दिया गया। और अब ये है फाइनली तैयार पिलर और जिसके चारों कोने पे 16 mm की सरिया और बीच बीच में एक 12 mm की सरिया और 9 बाय 9 में सेट कर दी गई और ये सरिया लगाकर इस प्रकार से चेक कर दिया गया। और इस प्रकार फाइनली सारे पिलर सेट कर दिए गए और केवल साइड की दीवारों के ही पिलर चेंज किए हैं 9 बाय 9 के, बाकी बीच के पिलर सेम रखे हैं, इसलिए उनको उसी में सेट किया गया है जो उनका साइज है। और ये देखिए अब लगभग सभी कॉलम में डाई लग चुकी है और सारे कॉलम अगर आपको दिखाई दे रहे हों तो सभी कॉलम एक सीध में आ चुके हैं। लगभग सभी कॉलम में डाई लग चुकी है और लास्ट वाला कॉलम जहां हमको फाइनली रेंच निकालनी है उस कॉलम में डाई लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहां हम रेंच को अलमीरा में देने वाले हैं। डाई लगाने की आवश्यकता नहीं है। पीछे वाले लास्ट जहां हमको अलमीरा में रेंच निकालनी है।